आज मुझे हाथ में ब्रेसलेट पहनने का बहुत दिल कर रहा है। वाओ! कितना सुंदर है। अरे ये क्या पहन रहे हो? मेरा देखो ब्रेसलेट कितना सुंदर है। हाँ, ज़रा देखो तो। तेरी औकात है क्या मेरे ब्रेसलेट को हाथ लगाने की? अरे ये बुरी औरत फिर से मेरी चंपा को सुना के चली गई। आज मुझे कुछ तो करना पड़ेगा। चंपा के लिए मैंने आज तक कुछ भी गहने नहीं लिए, तो आज मैं चंपा के लिए ब्यूटीफुल सा और बहुत सुंदर सा ब्रेसलेट बनाऊँगा। चंपा बहुत खुश हो जाएगी वो ब्रेसलेट को देख के। जब तक मैं ब्रेसलेट बनाऊँ, आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो ये हो गया ब्रेसलेट बनके तैयार। अब मैं जा रही हूँ चंपा के पास अपने ब्रेसलेट को लेके। चंपा, ये देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या बनाया है। वाओ! देखो तो ज़रा क्या बनाया है। ओहो! इतना खूबसूरत ब्रेसलेट मुझे बहुत